रिया, स्टैंड अप। घर की परिभाषा बताओ। सर, जो घर हौसलों से बनाया जाता है उसे हाउस कहते हैं। जिन घरों में हवन होती है उन्हें होम कहते हैं। जिन घरों में हवाएं ज्यादा चलती है उन्हें हवेली कहते हैं। और जिन घरों में दीवारों के भी कान होते हैं उन्हें मकान कहते हैं। जिन घरों में लोन की किस्त भरते भरते आदमी लेट हो जाता है उसे फ्लैट कहते हैं। और जिन घरों में यह भी पता न हो कि बगल में कौन रहता है उसे बंगला कहते हैं।